अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे और ठीक हो? दुआ करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये जो गाड़ी है निसान वर्सा है, ठीक है। और इस गाड़ी की प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी मिसिंग आ रही है, ठीक है। ये इंजन वाइब्रेट कर रहा है। जब इसको आर पे करते हैं या डी पे करते हैं, इससे भी ज़्यादा वाइब्रेट करता है, क्योंकि यानी कि फिर वो ना वज़न ज़्यादा पड़ जाता है इंजन के ऊपर, फिर उस वजह से यानी कि ना ज़्यादा मिसिंग यानी कि ना नफ्जा करती है। आर पे रख डी पे रख। और गाड़ी का साउंड भी यानी कि आउट हो गया है, साउंड भी पहले जैसा नहीं है। और डीजल और ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। इसकी यहाँ एक कोई कोयल ख़राब होगी या फिटर सेंसर की प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम बेहतर है कि हम इसको कंप्यूटर लगा के तो पार्ट चेक करते हैं कि पार्ट कौन सा आ रहा है, और बाद में इंशाल्लाह मैं आपको गाइड करता हूँ। और जो दोस्त मेरे चैनल में नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। हम लोकल डायग्नोसिस में जाएंगे और निसान में जाएंगे, क्योंकि ये गाड़ी निसान है। निसान और ओके करेंगे। गाड़ी भी ऐसे भी मिसिंग कर रही है और चेक इंजन की लाइट भी आ रही है। हम जाएंगे अभी फुल सिस्टम डायग्नोसिस, 16 पिन द व्हीकल विद 16 पिन। हम सिस्टम सिलेक्शन में जाएंगे। हमें इसका इंजन सिर्फ चेक करना है बस, और इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, रीडिफॉल्ट कोड, ये बता रहा है कि 4 नंबर सिलेंडर है वो मिसफायर कर रहा है, ठीक है। 4 नंबर सिलेंडर हम इसका ना वो इसकी कोयल चेक करते हैं और प्लग चेक करते हैं। आप वीडियो वॉच करें, मैं आपके सामने इसका फॉल्ट को इंशाल्लाह ना क्लियर करता हूँ। 1 नंबर सिलेंडर ये है इसका, 2 नंबर सिलेंडर ये है, और 3 नंबर सिलेंडर ये है, और 4 नंबर सिलेंडर ये है, ठीक है। और इसका यानी कि ग्रिप उतार दिया है, फिर भी यानी कि सेम है ये, ठीक है। इसका कोयल खोल के तो चेक करते हैं कोयल का प्रॉब्लम आ रहा है या प्लग का प्रॉब्लम आ रहा है। अरे कोयल खोल आ रही, गड्डी बंद कर दे। जो 4 नंबर सिलेंडर होता है ना, उसका फायरिंग आर्डर इस साइड पे से शुरू होता है, ठीक है। जो भी 4 नंबर सिलेंडर है, चाहे कोई निसान वर्सा है, निसान यानी कि निसान कोई भी गाड़ी, निसान सनी वगैरह है, टोयोटा कैमरी, टोयोटा करोला, ठीक है, कोई भी गाड़ी है ना, ठीक है, उसका यानी कि फायरिंग आर्डर इस साइड पे शुरू होता है। ये 4 नंबर सिलेंडर की ये कोयल बाहर निकाली है, ठीक है। और ये कोयल इधर से जली हुई है, ये देखें, इधर से जली हुई है, ठीक है। ये कोयल जब यानी कि इधर से जल जाती है तो इस वजह से मिसिंग आ रही है ये, ठीक है। ये कोयल में कोयल का फॉल्ट आ रहा है, बस कोयल बस ना रिप्लेस करनी है बस, उनकी गाड़ी इंशाल्लाह बाद में ओके हो जाएगी। पर वैसे हम एहतियात के तौर पे ये ना स्पार्क प्लग खोल के ना तो चेक कर लेते हैं। प्लग खोलें, इसका प्लग भी बिल्कुल ख़त्म हो गया है, और इसकी जो प्लग वाली जो सील है ना, ये वाली टैबर कवर की, इसके अंदर ऑयल भी गया हुआ है, ठीक है। इसका यानी कि अभी प्लग का सील भी चाहिए, प्लग भी चाहिए, और एक यानी कि ये कोयल भी चाहिए, ठीक है। क्योंकि फ़िलहाल तो इसका प्रॉब्लम सिर्फ कोयल का है, पर अच्छा है कि अभी यानी कि सारा कुछ यानी कि ना बदली हो जाए, प्लग भी बदली हो जाए, क्योंकि प्लग इसका बिल्कुल भी तबाह है, प्लग का रास बिल्कुल ख़त्म हो गया इसका। अभी इधर अंधेरा है, इस वजह से आपको ना प्रॉपर नज़र नहीं आ रहा, तो इंशाल्लाह ये बदली करते हैं तो इंशाल्लाह फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। इसका मैनिफोल्ड भी खोल दिया, ठीक है। इसका अभी यानी कि ये टैबर कवर वाला जो कवर है ये निकाल के इसका सील बदली करना है बस। और इसके कितने नंबर से होने चाहिए, 2 से 3 नंबर में भी है, यानी कि इसका ऑयल आया हुआ है, और 4 नंबर में भी है।
तेरी नरम आ तो फिर ठीक है हो गया आ गए ना दे दो माफिया को हाई हुए आप बिठा दो यार ये ना सफाई बराबर कर लिया साइड जनिया सारी कौन केड़ा मारा पेट्रोल सारा गड्डी च पाता मैं वापसी तो ले आवांगा फिर इसका टेबल कवर ना फिट कर दिए ये वाला और ये कोयल जो ख़राब था वो नया लेके आया मुस्तामल और बाकी इसका कोयल फिट करना है इंशाल्लाह। पेट्रोल भाई कोई केड़ा अरे ओरा बंदू बंदू शीशु masa parkir kami dulu. Apa apa itu kari kita cari yang capai, harus coba lagi macam गैस पर दबाना इस वजह से ना इसका जो रिंग है ना वो ख़राब है बाद में मैनिफोल्ड की हवा लीक नहीं होगी इस वजह से स्लिप करवा उठा पड़ेगा मैं पूछ लेता उसको ठीक है इसका सबसे पहले ये साइड वाला जो बोल्ट होता है ना इस साइड का हाथ पर काट यार ये वाला बोल्ट और जो उस साइड का जो एंड वाला बोल्ट है ठीक है सबसे पहले एंड वाले यानी कि बोल्ट लगाने दो। वालेकुम सलाम आलमगीर भाई कैसा है ठीक है ये वाला बोल्ट लगा दिया ये और ये ठीक है इसको हल्का हल्का सारा साथ मिला देना है बाद में यानी कि जो दूसरा बोल्ट पूरा है वो बाद में लगाने क्योंकि अगर आप यानी कि ऐसे नहीं करेंगे फिर जो दूसरे बोल्ट हैं उनका चूड़ी स्लिप हो जाएगा टाइट प्रॉपर नहीं होगा। ये मैनिफोल्ड लगाने का यानी कि मेन यानी कि जो हल है सिर्फ ये है मैनिफोल्ड इसका फिट कर दिया ठीक है अभी इसका यानी कि थ्रॉटल बॉडी का यानी कि सिर्फ वो कवर लगाना है बस बाद में इंशाल्लाह इसको सलाह मार के तो स्टार्ट करके तो मैं इंशाल्लाह इसका चेकिंग का लाइट भी क्लियर करता हूँ और आपको इंशाल्लाह गाड़ी के बारे में बताता हूँ इंशाल्लाह कैसी है अभी हम ना गाड़ी को स्टार्ट करने लगे हैं ठीक है गाड़ी स्टार्ट है और बिल्कुल भी इंजन वाइब्रेट नहीं कर रहा ठीक है और ये तो 4 नंबर सिलेंडर का यानी कि था और दूसरा ये कैटालिस्ट सिस्टम बैंक 1 है ये फ़िल्टर जो एग्जॉस्ट वाला होता है ना उसका कोड दे रहा है ठीक है इसको हम क्लियर हो गया ओके हो गया अभी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं चेक इंजन की लाइट भी चला गया ठीक है
और ये डी पे है, ये रिवर्स है, ठीक है, बराबर है ये, ठीक है। अभी पी पे है, ठीक है। चेक इंजन की लाइट चलेगी। अभी फॉल्ट कोड देख लेते हैं। नो DTC बता रहा है, ठीक है। इंजन भी बिल्कुल अभी वाइब्रेट नहीं कर रहा, बिल्कुल प्रॉपर है यानी कि खड़ा, ठीक है। रेस भी स्टेबल है और इंजन भी वाइब्रेट नहीं कर रहा, ठीक है। ओके दोस्तों, दुआ में याद रखना। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे बात होगी। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह के बाद।